Ma'am, have you watched this time Big Boss? I don't have time. One more left side. Yeah, please. So hold on everyone, in my camera. Well, I've been a fan of UFC for the longest time, and Tushar and Sanyogita have always tried to get me back into fitness, and I prefer the MMA setup in terms of the new age form of cardio. So it's a great setup here, and hopefully more and more people are now shifting towards functional and other forms of cardio as compared to the typical elliptical and treadmill. So it's a new way, and I think it's going to set a trend in the fitness industry in Mumbai. You know, there's a complete transformation and a complete uplift when you talk about the fitness industry. What do you have to say about that? Well, I think fitness is very important in our lives today, and the more hectic or chaotic our lives get, the more we need to realize that we need to balance it with some form of activity. That way, as a form of de-stressing, as a form of building your endurance or building your strength, so that you can work harder. So there has to be a balance. Thank you so much. Thank you. Yeah, so you're here for the launch of UFC Gym, and you've been into fitness yourself. You are a fitness enthusiast. What do you have to say? Okay, so I have been actually here since August, since it opened. And I was really excited. I saw it before, obviously, in July, and I was very excited for it to start. I've been working out since the age of 15, I think, and so it's been a long, long time and a lot of gyms, and it's a fabulous gym. I love the space. I love the fact that the trainers also give you your space and they don't just kind of impose on you. The equipment is like, you know, the first day I came here, I was just like, I didn't want to touch anything because everything looks so brand new. Everything looks so brand new. It's like, oh, so it's fab. I like the fact that, you know, there's the whole COVID protocols as well. So it's being sanitized often. And it's a good space. You know, sometimes when you go to certain gyms, it's like, you know, something feels off sometimes in the vibe or anything, but it's nice. It makes me want to come here. For sure. Thank you so much. Thank you. So you're here for the launch of UFC, Jim, and you are a fitness enthusiast. Yes. Well, I'm here for UFC Gym, and it's a quite international brand, and it's a great sport. Brutal, badass. So you do need a place where you can get trained from all aspects. And I think it's one of the finest places, Bandra, where everything is just right here, you know, from all the fitness freaks to celebrities and from the Bollywood and so on. So it's a great, great, great gym, and I'm loving the fact that it has been designed and catered pretty well. In fact, I've seen the one in Dubai, Business Bay. So it is somewhat similar. So I'm quite happy we have something in our own country, or sabse best hai, Bombay mein hai, aur bahut aas paas hai. So you will be seeing me some of the jabbing very soon. Yeah, my pleasure. बहुत अच्छा लगा एक्चुअली इस तरह का कम है दैट्स राइट हिंदी इंग्लिश एनीथिंग वी कैन या कैन यू आस्क मी अगेन आज यूएफसी जिम का लॉन्च है इंडिया में तो आपको कैसा लग रहा है आप यहां पे एनवायरनमेंट
जिम का पूरा न्यू मटेरियल लाइक सामान वगैरह आया है? यस, बहुत अच्छा लग रहा है. पहली बात तो इट्स कॉन्ग्रेचुलेशन टू मिस नायर फॉर डूइंग दिस एंड इट्स अ ग्रेट इनिशिएटिव क्योंकि लॉट ऑफ पीपल फॉलो यूएफसी, एंड लॉट ऑफ पीपल आर इनटू फिटनेस एंड एस्पेशली आफ्टर पैंडमिक आप देखोगे कि मोस्ट पीपल आर इनटू यू नो वर्किंग आउट एंड डूइंग थिंग्स. सो इट्स ग्रेट एंड स्पेशली बिकॉज इट्स इन बैंड्रा इट्स रियली कूल फॉर मी एज वेल बिकॉज आई कैन कम हियर एंड या बहुत अच्छा लग रहा है दैट कोई ऐसा इनिशिएटिव ले रहा है. And do you want me to look into this one? Yeah. Okay. Sir? Yeah. Aaj UFC gym ka launch hua hai, India mein international level pe launch hua hai. Kya, like, kya feel ho raha hai? Aapne environments wagera dekha hoga. I'm honestly just really, really happy that gyms have restarted. क्योंकि आई थिंक पैंडेमिक में हम लोग ऑल ऑफ अस वर सो आई वॉज रियली रेस्टलेस बिकॉज आई थिंक वर्कआउट इज सच एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ आर लाइव्स. सो आई एम जस्ट रियली हैप्पी टू बी एबल टू कम टू अ जिम एंड यूएफसी जिम इज आई थिंक द ब्रांड न्यू एडिशन टू द बैंड्रा फिटनेस सीन. आई लिव इन बैंड्रा सो इट्स रियली रियली कन्वीनियंट फॉर मी एंड आई रिमेंबर आई कम हियर फॉर वन ऑफ द ट्रायल्स एंड आई एम एब्सोल्युटली इन लव विद द जिम. It looks great, the equipment is fab, it also smells really good, which is very rare for a gym, like it doesn't have that, you know, funny gym smell that most other gyms do. I've also tried one of the kickboxing classes. They have a bunch of classes, like they have yoga, they have kickboxing, and I tried kickboxing, and I love the trainer, he's fab. If you see the gym, their kickboxing area is one of the best kickboxing areas in the country. So for me, overall, the equipment is great, the kickboxing area is fab, the trainers are superb, there's great yoga classes, so it's a overall experience. And because it's in Bandra, it's a winner. Thank you. Thank you. सोलो सोलो हाथ मारते हुए नो नो आगे बोला मुझे स्टार्ट फॉर्म यार पूजा या पूजा जी नाम लिखो सेंटर लेफ्ट कोना पूजा जी यहाँ पे क्या पे एक है कैसे आप बताइए आप कैसे हैं? बहुत अच्छा लग रहा है मतलब फेमिलियर थोड़े फेसेस देख के ना नहीं तो फिर सिर्फ एयरपोर्ट पे फोटोग्राफर से मुलाकात होती है बट वो भी इतना फेस दिखता नहीं है. अभी आई रिकग्नाइज्ड एक दो जन और आपको पहचाना अच्छा लग रहा है तो नॉर्मल लग रहा है. दो साल से तो सब कुछ बंद पड़ा. लेट्स नॉट इवन टॉक अबाउट दैट इज सो बैड. चलें शुरू करें. चलो आ जाइए. सो पूजा जी हमने देखा जिम बहुत ध्यान से आप देख रहे हैं तो आप जरा बताइए कि कैसा लगा आपको ये जिम. इंटरनेशनल जिम है, हमने सुना कि ये फोर्थ एडिशन है मुंबई में, ये फर्स्ट. तो आप जरा बताइए कैसा लगा. एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा था. इनफैक्ट यूएफसी इंटरनेशनल चेन है ब्रांड एंड मैं ये जिम एक महीना पहले आई थी, देख कर गई थी. आई वाज लाइक वाओ, आई विश ये मेरे घर के थोड़ा पास होता क्योंकि मैं यहाँ से बहुत दूर रहती हूँ. तो हाँ या यू नो वेयर आई लिव, सो आई लिव रियली फार. मतलब जितना वर्कआउट नहीं होगा उससे ट्रिपल टाइम आने जाने में लग जाएगा मुझे. सो दैट्स अ सैड पार्ट बट आई लव द जिम. Even the trainers, the coaches that they have, sab international bahar ke coaches hain. And their machines are of age. The space that they've given is amazing. And the interiors and everything is fantastic. So I really like, in fact, outdoor training ki jagah hai upar. Toh matlab, ek, main fitness enthusiast hoon. I love to train and, you know, I'm heavily into gymming and everything. Toh matlab, this is like a candy store. So I just feel bad, kashi mere ghar ke paas hota. But for everyone who's working out here, they have like the best of everything. I wish ki aapke ghar ke niche bhi ek aisa hi UFSC ka gym khulega. Hai na, maine bola hua hai, please khol do. To unhone kaha iske baad hum wahi kholenge. Bola, promise to kiya hai inhone mujhe. Hi. Hi. Fitness. I don't know if you remember, we talked on Zoe. So fitness, par kitna believe karti hai? Aapki favorite kya kya exercise hai agar pooja jaye bata sakte.
मुझे ना एक चीज़ रोज़ करने में बहुत बोर हो जाता है. मैं सिर्फ जिम में नहीं ट्रेन कर सकती या सिर्फ फंक्शनल नहीं कर सकती, तो आई कीप वेरिएटिंग. अभी रिसेंटली मैंने टेनिस खेलना सीखा है, सो आई मीन सीख रही हूँ. चार क्लासेस हुए हैं, नॉट टू मच, बट आई लाइक द वेरिएशंस. एंड इवन बॉडी को स्टैग्नेंट नहीं होना चाहिए. एक ही चीज़ तरह की अगर एक्सरसाइज किया तो वो मसल्स यूज टू हो जाते हैं. सो आई लव अ वेरिएशन. एंड मेरी फिटनेस जर्नी मिस इंडिया से शुरू हुई थी, मिस इंडिया, मिस वर्ल्ड. तो जब इंडिया के बेस्ट फिटनेस एक्सपर्ट्स आपको ट्रेनिंग देते हैं आपके बॉडी के बारे में, आपके फूड के बारे में, आपके एक्सरसाइज के बारे में, तो आपको बहुत ज़्यादा काफ़ी डेप्थ में नॉलेज मिल जाती है. सो यू अंडरस्टैंड योर बॉडी अलॉट. और हम एक्टर्स, हमारा ऐसा है ना कि प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट वी शुड चेंज आवर बॉडी अपीयरेंस लुक. और मैं वही करती हूँ. कमांडो में अलग है, अयारी में अलग है, आउच में अलग है, ये बबलू बैचलर में अलग थी, जहाँ चार यार में अलग है. सो लकीली बिकॉज आई नो हाउ टू ट्वीक थिंग्स, आई एम एबल टू डू इट. तो फिटनेस मेरे लिए बहुत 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 ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट. क्योंकि आप टेनिस सीख रही, तो ऐसा मानिए कि किसी टेनिस प्लेयर के ऊपर ऐसी बायोपिक या कुछ करने वाली है, ऐसा कुछ डिफरेंट या स्पोर्ट्स के ऊपर ऐसे कुछ? आई वुड लव टू, बट ये मैं टेनिस सिर्फ अपने शौकिया तौर पे सीख रही हूँ. नॉट बिकॉज आई वॉन्ट टू लर्न और समथिंग, बट आई वॉन्ट टू लर्न समथिंग न्यू. सो इट्स रियली एक्साइटिंग. और घर के नीचे ही कोर्ट है, तो सुबह 7 बजे उठ के नीचे चले जाओ, एक डेढ़ घंटा सीखो. इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग. यार जिस दिन महाराष्ट्र में थिएटर्स खुले थे 22nd October, उसी दिन मेरी फिल्म रिलीज, मतलब दे रिलीज्ड बबलू बैचलर. बट इतने ज़्यादा लोग नहीं गए, विच इज़ द सैड पार्ट. अभी भी बहुत कम लोग जा रहे हैं, तो मुझे थोड़ा बुरा लग रहा है. बट ऑनेस्टली आई थिंक थिंग्स शुड पिक अप. आई एम होपिंग थिंग्स शुड पिक अप. बबलू बैचलर अभी 22 अक्टूबर को आई और नेक्स्ट फिल्म फेब्रवरी में आएगी, जहाँ चार यार. उसके लिए मैं बहुत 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 ज़्यादा एक्साइटेड हूँ. सो बबलू बैचलर वॉज अ रॉम कॉम. मैं जर्नलिस्ट अवंतिका का इंडिपेंडेंट गर्ल प्ले कर रही थी. और मेरी लाइफ में, मेरे एंटायर करियर में, मैंने आज तक ऐसा किरदार नहीं निभाया है जो मैं जहाँ चार यार में करने वाली हूँ. मैं एक ठेठ, वो कहते हैं ना ठेठ गाँव की लड़की, जो सुबह उठ के गाय को चारा देती है और मुर्गियों को खाना खिलाती है. मतलब वैसी लखनवी मुस्लिम लड़की. तो ये मैंने कभी किरदार नहीं निभाया है. दिस इज़ एन अमेजिंग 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 स्टोरी. चार लड़कियाँ हैं, मेहर, शिखा, स्वरा और मैं. और विनोद बच्चन इज़ प्रोड्यूसिंग इट. सो इट्स अ स्पेक्टैक्युलर स्क्रिप्ट एंड इट्स कम आउट ऑल्सो वेरी वेल. हमने ये कोविड में इसको शूट किया है. उसका लहजा सीखा हमारे डायरेक्टर ने. हमारे डायरेक्टर का ये मानना था, मुझे ठेठ वाली लैंग्वेज सीखनी थी, बट उसके इतने वर्ड्स मुश्किल होते हैं दैट यू कांट कैच. अगर यूपी के ठेठ, आजमगढ़ का अगर कोई आए और अगर आपसे पूछे, आपसे वार्तालाप करे, तो आप वर्ड्स नहीं समझ पाएंगे. तो अनफॉर्चुनेटली हम वो ठेठ भाषा यू नो फिल्म में नहीं यूज़ कर पाए, बट उसका लहजा हमने ज़रूर यूज़ किया है. मैंने बस उनको अभी अभी बताया कि यूएफसी में खास बात, आई थिंक यूएफसी की खास बात ऑनेस्टली ये है कि इनका जो ब्रांड है, ऑब्वियसली इंटरनेशनल ब्रांड है, बट दे आर स्टेइंग रेप्यूटेड. आई मीन दे आर स्टेइंग इन दैट लीग, क्योंकि जो कोचेज हैं सारे इंटरनेशनल कोचेज हैं. जो उन्होंने जिम बनाया, जैसे मैंने कहा, दैट इज़ कैमोफ्लेज, दैट इज द बेस्ट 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 इक्विपमेंट्स, अमेजिंग स्पेसेस, द स्पेस इज आउटस्टैंडिंग. एंड आई डोंट थिंक मैंने इतनी सारी स्पिनिंग मशीन्स एंड कार्डियो मशीन्स बॉम्बे बांद्रा एरिया में और कहीं देखा है. सो आई थिंक यूएफसी, इन्होंने मुझे प्रॉमिस किया कि मेरे घर के पास जल्दी खोलेंगे जिम. मैडम के घर के नीचे भी ये यूएफसी ब्रांड आपको ओपन करना. बहुत छोटी सी चीज मांग ली इन्होंने, तो वो जरूर करेंगे. पर इनके बारे में एक चीज जानना बहुत जरूरी है. अगर आप इनका इंस्टाग्राम प्रोफाइल फॉलो करते हैं, इनका वर्कआउट, ये वर्कआउट मिस नहीं करती. सुबह 7 बजे जिम में, 7 दिन ये जिम में आपको मिलेंगे. तो इनका जो फिटनेस रजीम है, आई डोंट नो इन्होंने हाईलाइट किया है कि नहीं, बट ये अपना फिटनेस रजीम कभी मिस नहीं करती हैं. जिम में सुबह हर रोज 7 बजे दिखाई देती हैं. दैट इज ट्रू, व्हिच इज अ बिग डील. आई लाइक, आई मीन आई लाइक इट. थैंक यू एंड गुड लक. थोड़ा सा